الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا کی بریائی بڑائی اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مقدس کی ایک آیت کریمہ آپ کے روبرو تلاوت کی گئی. اللہ کا فرمان ہوا من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن کہ جو بھی مومن مرد اور عورتیں نیک عمل کریں گے فلنحیینہ حیاتاً طیبہ تو ہم اس کو اس دنیا کے اندر بہترین زندگی عطا فرمائیں گے ولنجزینہم اجرہم بأحسن ما کانوا یعملون اور ان کے حسن عمل اور اچھا عمل کا بہترین بدلہ بھی عطا فرمائیں گے. اس آیت کریمہ میں دو باتیں بتلائی گئی. پہلی بات تو یہ کہ عمل صالح چاہے مرد کا کیا ہوا ہو یا عورت کا اللہ کسی کے عمل کو ضائع نہیں کرتا. دوسری بات یہ بتلائی گئی کہ عمل صالح کا ہر شخص کو بدلہ ملتا ہے. کیسے ملتا ہے؟ تو کہا گیا کہ بہترین زندگی، اچھی زندگی، پاکیزہ اور عمدہ زندگی، خوشحال زندگی، عزت و سربلندی والی زندگی اللہ رب العالمین اس کو عطا فرماتا ہے. میرے بھائیو، ہم سب جانتے ہیں یہ دنیا دارالعمل ہے اور آخرت دارالجزا ہے. یہاں ہم سب آئے ہیں عمل کرنے کے لیے، کھیل کود کرنے کے لیے نہیں، وقت گزاری کرنے کے لیے نہیں، ہوٹل بازی کرنے کے لیے نہیں. یہاں ہمیں بھیجا گیا ہے عمل کرنے کے لیے. یہاں ہمیں ہمارے اعمال کا بدلہ ملے یا نہ ملے، ہمیں عمل کرنا ہے، عمل کرتے رہنا ہے، اور آخرت جو کہ دارالجزا ہے اس کا بدلہ وہاں تو ضرور ملے گا. لیکن ایک بات یاد رہے میرے بھائیوں، جہاں اس دنیا کے تعلق سے اللہ رب العالمین کا یہ قانون ہے کہ نیک عمل کا بدلہ ہر شخص کو ملتا ہے، وہیں اللہ رب العالمین کا ایک دستور یہ بھی ہے کہ آباء و اجداد، گزرے ہوئے لوگ، باپ داداؤں کی نیکیوں کا اجر اور صلہ آنے والی نسلوں کو ملتا ہے.
हमारे अब्बा जो कर गए, हमारे दादा जो कर गए, हमारे ख़ानदान के बड़े लोग जो कर गए, उनकी नेकियों का असर और सिला जुज़वी तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके आने वाली नस्लों को देता है। जो अमल करता है वो तो पाता ही है, अच्छा किया अच्छा बदला मिलेगा, बुरा किया बुरा बदला मिलेगा। और आखिरत के बारे में अल्लाह ने कह दिया वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा, वहाँ कोई किसी के अमल का बोझ नहीं उठाएगा। मैं जो करूँ मुझसे पूछ होगी, आप जो करें आपसे पूछ होगी, हमारे बच्चे जो करें उनसे पूछा जाएगा। ये आखिरत का अटल कानून है और हश्र की अदालत का ये इंसाफ है। लेकिन ये जो दुनिया है ना, यहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के बहुत सारे कवानीन हैं, उसी में से एक ये भी है, माँ बाप अगर नेक हैं, आबाओ अजदाद अगर नेक हैं, गुजरे हुए लोग अगर नेक हैं, तो उनकी नेकी उनके तकवे का असर उनके आने वाली औलादों को भी मिलता है। इस ताल्लुक से कुरान और अहादीस का मुताला कीजिए, गौर कीजिए, कई एक मिसालें मिलती हैं। उनमें से एक मिसाल जो बहुत मशहूर है, आपने बारहा सुनी होगी, मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम। अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से मूसा अलैहिस्सलाम को खिज़र अलैहिस्सलाम की सोहबत में भेजा गया, जाके वहाँ सीखो उनसे सीखो। मूसा अलैहिस्सलाम गए, उन्होंने कहा ठीक है मैं आपको अपने साथ तो रखूँगा, लेकिन शर्त है मेरी। शर्त क्या है? शर्त यह है कि मैं जो कुछ करूं, अच्छा करूं बुरा करूं, मैं जो कुछ करूं आप कुछ बोलेंगे नहीं, आप कुछ पूछेंगे नहीं, आप कुछ एतराज़ नहीं करेंगे मेरे काम पे। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है अपने पास बस रख लीजिए। इसी में कुरान जो मौकिफ बयान करता है, जो तीसरा वाकया पेश आया कि दोनों एक बस्ती में दाखिल हुए, भूखे थे प्यासे थे मुसाफिर थे, बड़ी लंबी सफ़र करके गए थे। दोनों एक बस्ती में दाखिल हुए, बस्ती के लोग इतने कंजूस, बस्ती के लोग इतने बखील, ऐसे लालची कि इनकी मेहमान नवाजी नहीं की, इनकी ज़ियाफ़त नहीं की, खाना नहीं खिलाया। हद तो ये है इस तत्मा अहलहा दरख्वास्त भी की, मांगा भी खाना खिला दो, भाई भूखा हूं, खिलाया नहीं, पूछा तक नहीं। मायूस होके नाउम्मीद होके गुस्से की हालत में दोनों बस्ती से बाहर निकलने, बस्ती से बाहर निकलने, इतने में कुरान बयान करता है फबाजा रफी है जिदारा यूरी दुआन फाकाम। दोनों बस्ती से निकल रहे, देखा एक दीवार गिरने वाली है, उसी बस्ती का एक घर है उसकी एक दीवार गिरने वाली है। खिज़र अलैहिस्सलाम आगे बढ़े, दीवार को सहारा दिया, अपनी जगह पे खड़ा किया, ठीक किया। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ये क्या किया आपने, इन बखीलों और इन कंजूसों के साथ आपको ऐसा एहसान नहीं करना चाहिए। जिसने हमें खिलाया नहीं, पिलाया नहीं, मेहमान नवाजी नहीं की, हमें पूछा नहीं, और आपने इनके साथ इतना बड़ा एहसान कर दिया। चलिए अगर आपने एहसान कर भी दिया है ना, मांगिए मुआवजा कि भाई मैंने तुम्हारी दीवार ठीक की है, उजरत लाओ, मांगिए मुआवजा। खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा हाज़ा फिराक बैनी व बैनिक, मूसा बस अब यहाँ से हमारी और आपकी जुदाई का वक्त आ गया, आप अपने रास्ते जाइए मैं अपने रास्ते जाता हूँ। हाँ, जो आपने तीन वाक़े आपके सामने हुए जिस पे आपने मुझे टोका रोका, वो मैंने क्यों किया ये सुन लो, उसके बाद चले जाना। क्या बतलाइए? कहा पहला वाक़या जो आपने देखा कि मैं जिस कश्ती में सवार था उसी को मैंने तोड़ दिया, आपने कहा कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। कहा उस कश्ती का तख्ता मैंने इसलिए उखाड़ा
कि आगे उस कश्ती को ऐसे जालिम लोगों के पास से गुजरना था, चोर थे, डाकू थे, अच्छी और उमदा कश्तियों को लूट लिया करते थे, इसलिए मैंने इसमें खुद बुद कर दिया, इसमें खराबी रहेगी, कमी रहेगी, कश्ती को छोड़ देंगे वो। दूसरा वाकया जो आपने देखा कि मैंने एक बच्चे को पकड़ा, कत्ल कर दिया, गर्दन अलग कर दी। आपने कहा कि ये तो आपने मासूम बच्चे का कत्ल कर दिया। कहा मैंने इसलिए किया कि ये बच्चा बहुत बड़ा जालिम, सरकश, कुफ्र इख्तियार करने वाला, और इनके वालिदैन बड़े नेक अच्छे आदमी, तो मुझे ये डर हुआ कहीं इनके वालिदैन इनकी सरकशी और इनकी तुगयानी में ना पड़ जाए, मैंने कत्ल कर दिया। वो अमल जिदा, और जहां तक ये तीसरा वाकया दीवार सीधी करने का है, फकान अली गुलामैन यतीमैन फिल मदीना, जिस बस्ती के लोग ने हमें खाना नहीं खिलाया, उस बस्ती में दो यतीम बच्चे, बस्ती में दो यतीम बच्चे। वह अमल जिदार फकान अली गुलामैन यतीमैन, दो मासूम यतीम बच्चों के घर की दीवार है ये। वकान अबूहुमा सालिहा, और जो यतीम बच्चे हैं ना, वकान अबूहुमा सालिहा, यही गुफ्तगू करने का मकसद है। इनके अब्बू जो थे ना, वालिदैन, बड़े मुत्तकी थे, बड़े परहेजगार थे, दीनदार थे। वकान तहतहु कंजुल लहुमा, और उन्होंने अपने इन बच्चों के लिए वफात से पहले इस दीवार के नीचे खजाना छुपा दिया था, खजाना दबा दिया था, ताकि मेरे ये बच्चे जब बड़े हों, जब होशमंद हो, अकलमंद हो, तो बड़े होकर ये निकाल ले। ऐ मूसा, इसीलिए मैंने इस दीवार को सीधी किया, मुझे मालूम है इन्होंने खिलाया नहीं, इन्होंने मेहमान नवाजी नहीं की, लेकिन मैंने एहसान अल्लाह के हुक्म पर किया है। हाज़ा फिराक बैनी व बैनिक, आप अपने रास्ते जाइए, मैं अपने रास्ते जाऊँ। वकान अबूहुमा सालिहा, इनके अबू बड़े नेक थे। इमामुल मुफस्सिरीन अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा इस वकान अबूहुमा सालिहा के बारे में कहते हैं कि उनके अबू नेक थे। अबू से मेरा मुराद कौन? अबू से मुराद बच्चे का अब्बा नहीं, कहा अबू से मुराद दादा, अबू से मुराद दादा, और दादा भी कौन से? अब्बा के अब्बा नहीं, सातवें नंबर के दादा, सातवें नंबर के दादा। मतलब यह हुआ हमारे गुजरे हुए लोग, हमारे आबाओ अजदाद, हमारे अब्बा और अम्मा अच्छा काम करके जाए, नेक अमल करके जाए, अल्लाह का फरमा बरदार बनकर जाए, तो उसका बदला और उसका सिला सातवीं नस्ल भी देख सकती है, सातवीं नस्ल आने वाली कई पीढ़ी भी देख सकती है। इसलिए मेरे भाइयों, औलाद से गुस्सा होता है, वालिद गुस्सा हो जाते हैं, गुस्से में ना जाने कौन कौन सी बद्दुआ, ना जाने क्या से क्या कर देते, ऐसा नहीं करना चाहिए। ऐसा करके जाओ, नेक अमल करके जाओ, कि आपके आने के, आपके जाने के बाद वो उसका असर, उसका सिला आपके बच्चों को भी देखने को मिले। एक और मिसाल, अशराए मुबशरा, 10 खुश नसीब लोग दुनिया में जिनका सिलसिलावार गुफ्तगू आपके सामने हुआ, 10 जन्नती लोग जिनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आप जन्नती हैं, इनमें जो 10वें नंबर के हैं सईद बिन जैद रजी अल्लाह ताला, आप इनकी सीरत को पढ़िए, इनके पहले जो 9 हैं उनके मुकाबले में इनकी कोई खास कुर्बानी नजर नहीं आती। उन्होंने जो किया, जो कुर्बानियां इस्लाम के लिए दी, उनके मुकाबले में सईद बिन जैद रजी अल्लाह ताला अन्हु की उतनी बड़ी कुर्बानी नजर नहीं आती। लेकिन इतना बड़ा बदला मिला कैसे, इतना बड़ा मकाम मिला कैसे, जब उनकी जिंदगी को
और उनके आबाओ अजदाद की जिंदगी के पसे मंजर को देखा जाता है मेरे भाइयों, तो ये बात समझ में आती है कि उनके अब्बा की नेकी की वजह से उनको इतना बड़ा सिला मिला। कौन थे इनके अब्बा? जैद, जैद बिन अमर बिन नुफैल। जैद बिन अमर बिन नुफैल ये वो शख्सियत, ये वो हस्ती जिन्होंने इस्लाम का जमाना तो पाया नहीं, इस्लाम का जमाना नहीं पाया, शिर्किया कुफरिया, जब बुत परस्ती का बाजार मक्के में गर्म था, लोग शिर्क में डूबे हुए थे, उस वक्त भी जैद बिन अमर बिन नुफैल ने बुत परस्ती नहीं की, कभी बुत के आगे झुके नहीं, सजदा नहीं किया, गैरुल्लाह के नाम पर जबह किया हुआ जानवर का कभी गोश्त नहीं खाया, कोई चीज इस्तेमाल नहीं की जो गैरुल्लाह के नाम पर, हालांकि पूरा समाज पूरा मुआशरा उसी में था। जब कोई शख्स बकरी जबह करता गैरुल्लाह के नाम पर, बुत के नाम पर जब बकरी जबह करता, तो उनको नसीहत करते हुए कहते, यही जैद बिन अमर बिन नुफैल, अच्छा तो खलक अल्लाह वह अनजल लहा मिन समाई मा व अम्बत लहा मिन अर्ज कला व अंतुम तज़बहून अला गैर इस्मिल्लाह। भाई बकरी जिसको अल्लाह ने पैदा किया, इसके लिए आसमान से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बारिश नाजिल फरमाई, जमीन से इसके लिए घास और गल्ला उगाया, व अंतुम तज़बहून अला गैर इस्मिल्लाह, और इस बकरी को तुम गैरुल्लाह के नाम पर जबह कर रहे हो। और इतना ही नहीं, आप जानते हैं कि वहां की जो रिवायत थी, जिस घर में बच्ची पैदा हो जाए बेटी, लोग कहते ये बड़ा मनहूस आदमी है, इसके घर में बेटी आ गई, बेचारा शर्म से बाहर निकलता तक नहीं था, मुंह छुपाए हुए फिरता था, और उस बच्ची को ले जाकर के जिंदा दरगोर कर दिया करते थे, दफन कर देते थे जमीन में। लेकिन जब जैद बिन अमर बिन नुफैल को मालूम होता कि फला शख्स का यह इरादा है, बेटी पैदा हुई है, बच्ची की विलादत हुई है, ये उसको जिंदा दफन करना चाहता है, जैद बिन अमर बिन नुफैल जाते, उससे मुलाकात करते, कहते अगर तू इस बेटी को नहीं पाल सकता, अगर तू इस बच्ची की परवरिश नहीं कर सकता, मुझे दे दे मैं पालूंगा, मुझे दे दे मैं पालूंगा, मैं परवरिश करूंगा। उस बच्ची को पालते थे, परवरिश करते थे, शादी ब्याह करवाते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनकी मुलाकात नहीं हुई, इनकी मुलाकात हुई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, लेकिन नबूवत का जमाना नहीं पाया इन्होंने। अल्लाह के नबी जब नबी बने, उनसे पहले ही इनका इंतकाल हो गया, मुलाकात तो हुई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबी बनने के बाद इनके किरदार को देखकर, इनके काम को देखकर, इनके अखलाक को देखकर इनके बारे में कहा, युबअसु यौमल क़ियामत उम्मतन वाहिदा, कि जैद बिन अमर बिन नुफैल गरचे बुत परस्ती के बाजार में थे, इस्लाम का जमाना नहीं पाया, लेकिन वो कहते थे दीनी दीनो इब्राहिम, मेरा दीन वही है जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दीन है, वह इलाही इलाहु इब्राहिम, मेरा माबूद वही है जो इब्राहिम का माबूद रहा। अल्लाह के नबी ने फरमाया युबअसु यौमल क़ियामा उम्मतन वाहिदा, जैद बिन अमर बिन नुफैल अकेले तन्हा एक उम्मत की शक्ल में कयामत के दिन खड़े किए जाए, एक उम्मत की शक्ल में अकेले। क्यों? जब बुत परस्ती का बाजार गर्म था, तौहीद पर कायम रहे, मुवाहिद रहे, इस्लाम का जमाना नहीं पाया, लेकिन दीन इब्राहिम पर साबित कदम रहे, इसका सिला उनको ये मिला। ऐसे बाप के बेटे थे सईद बिन जैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, इसीलिए कहा जाता है शायद उनके अब्बा ने जो किया, उनके बदले में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इतना बड़ा मकाम इनको अता फरमाया कि वो 10 जन्नती लोगों में शुमार हुआ, जिनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में ही बशारत सुना दी थी। कितनी बड़ी बशारत की बात है,
उन लोगों के लिए जिनके आबाओ अजदाद नेक हैं, जिनके अब्बा जिनके वालदैन नेक गुजरे हैं, खानदान के लोग नेक गुजरे हैं, कितने बड़े शर्फ की बात है, कितनी बड़ी इज्जत की बात है। इसीलिए सहाबा किराम ताबईन तब ताबईन के बारे में आता है कि जब वो कोई नेक अमल करते थे, जब वो कोई नेक अमल करते थे, हालांकि नेक अमल अल्लाह के लिए करते थे, अल्लाह हमसे खुश हो जाए, अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए, इसका सिला बदला अल्लाह से मिलेगा। लेकिन अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है, तहज्जुद के लिए रात में खड़े हुए, बाजू में छोटा बेटा सोया हुआ है, मासूम बेटा बाजू में सोया हुआ है, तहज्जुद के लिए खड़े हुए, कहा या बुनैया मिन अजलिक, या बुनैया मिन अजलिक, मेरे बेटे मैं तहज्जुद पढ़ रहा हूँ, मेरा मकसद एक तो यह है कि मेरा रब मुझसे खुश हो जाए, लेकिन ऐ मेरे बेटे मेरा एक मकसद ये भी है इस तहज्जुद का, अल्लाह तेरी हिफाजत करे, अल्लाह तेरी हिफाजत करे। और बिल्कुल ऐसी ही बात सैयदुत्ताबईन सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है, तहज्जुद के लिए उठे, नमाज पढ़ने के लिए खड़े हुए, नीयत बांधने से पहले सामने बेटा सोया हुआ है मासूम बच्चा, कहा या बुनैया मिन अजलिक, ऐ मेरे बेटे मिन अजलिक, लियहफज़कल्ला वयुस्लिहकल्ला वजअल यबकी वजअल यक़्रा वकान अबूहुमा सालिहा। नीयत बांधने से पहले छोटे बेटे को मुखातब करके कहने लगे, बेटे मेरे तहज्जुद पढ़ने का मकसद जहां अल्लाह को राजी करना है, मेरे बेटे मेरा एक मकसद ये भी है, ले यहफजक अल्लाह, अल्लाह तेरी हिफाजत करे, वयुस्लिहक अल्लाह, अल्लाह तेरी इस्लाह करे, अल्लाह तुझे दुरुस्त कर दे, वजअल यबकी, की रोने लगे, रोने लगते। और उसके बाद वही आयत जो खिदर अलैहि सलाम ने कहा था वकान अबू हुमा सालिहा के उनके अब्बा नेक थे, वही आयत पढ़ते रहते और रोते रहते। इसलिए मेरे भाइयों आज हम खुश हैं, आज आप तरक्की कर रहे हैं, इज्जत मिली हुई है, कोई मकाम कोई रुतबा मिला हुआ है, सबसे पहले तो अल्लाह की तौफीक है, अल्लाह का फजल है, उसका इनाम है। लेकिन मेरे भाइयों ये भी हो सकता है कि आपके आबाओ अजदाद की दुआएं हैं, हमारे आबाओ अजदाद की नेकियां हैं जिसके साये में हम और आप जी रहे हैं। और वहीं जुज़वी तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का एक कानून ये भी है, हमारे पाप हमारे काले करतूत हमारी बुराई हमारे गुनाहों की जुज़वी तौर पर सज़ा अल्लाह रब्बुल आलमीन आने वाली नस्लों को भी देता है। रुक जाना चाहिए यहाँ पे, डर जाना चाहिए, सहम जाना चाहिए, ठहर जाना चाहिए, खास तौर पर उन लोगों को जो मुआशरे में जालिम बने घूमते हैं, कभी इस पे जुल्म किया कभी उसको उस पे जुल्म किया, कभी उसको परेशान किया कभी उसको तकलीफ दिया, इसका हक मारा उसका हक मारा, बहन का मिराज दबाए बैठे, भाई का हक नहीं दिया। डर जाना चाहिए कि मैं जो ये काला करतूत कर रहा हूं, मैं जो ये पाप कर रहा हूं, मैं जो ये गुनाह कर रहा हूं, मेरे इस गुनाह की सजा हो सकता है मेरे आने वाली नस्लों को भी अल्लाह रब्बुल आलमीन दे सकता है जुज़वी तौर पर। इसलिए मेरे भाइयों दुनिया में जियो इस अंदाज में जियो कि आपकी जात से हमारी जात से किसी को तकलीफ ना पहुंचे। वाकई अगर आपको अपने औलाद से सच्ची मोहब्बत है, औलाद का मुस्तकबिल रोशन देखना चाहते हैं, तो पहले खुद हमें अपनी जिंदगी पाकीजा बनानी पड़ेगी। हराम का दबा के उसका छीन के उसका लूट के इसका हक मार के उसका हक मार के आप ये सोचे कि इससे हमारी औलाद पलेगी, इससे हमारी औलाद बढ़ेगी? हराम का लुकमा खाने के बाद हराम का लुकमा खिलाने के बाद औलाद पलती नहीं है, औलाद बर्बाद होती है। अब्दुल अजीज
उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह, जो खुलफाए राशिदीन के तकरीबन 60 साल के बाद खलीफा बने, सिर्फ 2 साल उनकी खिलाफत रही। 2 साल में ऐसा माहौल बना दिया कि लोगों को खुलफाए राशिदीन की याद आने लगी। उमर बिन अब्दुल अजीज को देखकर लोग उमर बिन खत्ताब की याद आने लगी लोगों को। उनके बारे में आता है, जब वफात का वक्त आया, लोगों ने उनसे कहा कि इतनी बड़ी मिल्कियत के मालिक हैं आप, सुपर पावर है, हाकिम हैं आप वक्त के, औलाद बहुत सारी है, कुछ लिख दीजिए औलाद के नाम पे, कुछ दे दीजिए। क्या कहा उन्होंने? वफात से पहले सिर्फ चंद दिरहम, चंद दिनार उन्होंने छोड़ा था। बाज़ रिवायत में आता है एक एक दिनार, एक दिरहम बच्चों का, या बाद में 2-3। चंद दिरहम छोड़े बच्चों के लिए। उनको कहा कि इतनी बड़ी मिल्कियत आपके हाथ में है, कुछ भी लिख दीजिए, कहीं का लिख दीजिए कोई। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा, मेरे भाइयों, मैं ये हराम का माल देकर बच्चों की जिंदगी बर्बाद नहीं करना चाहता। अगर हमारे बच्चे नेक रहेंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको दे देगा। अगर हमारे बच्चे बुरे हुए, तो इस माल के जरिए उनकी जिंदगी को और मैं बर्बाद करना नहीं चाहता। मुअर्रखीन ने लिखा है, उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह की वफात के बाद उनसे पहले के जो बादशाह, जो हाकिम गुजरे, उन्होंने अपनी औलादों को बहुत सारा माल दे दिया, बहुत सारा लिख दिया। लिखने वालों ने लिखा है, उन बादशाहों की औलादों को मस्जिद के दरवाजे पर भीख मांगते हुए पाया गया, जिन्होंने कौम का बेशुमार माल, बेशुमार दौलत हराम का न समझा, हलाल का क्या, हराम का कुछ नहीं समझा, औलादों के नाम पे लिख दिया। कहा कि ऐसे बादशाहों की औलादों को देखा गया कि वो मस्जिद के दरवाजे पर बैठकर भीख मांग रहे हैं, और उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने अपनी वफात से पहले एक एक दिरहम, एक एक दिनार अपने बच्चों को दिया, कहते हैं उनके बच्चों को देखा गया कि एक एक जंग में 100-100 घोड़े उन्होंने अल्लाह की राह में दिए। इसलिए मेरे भाइयों, अगर आपको वह सच्ची मोहब्बत है वाकई अपनी औलाद से, पहले अपनी जिंदगी पाकीजा कीजिए, ऐसी जिंदगी जिसमें किसी की हक तलफी ना हो, किसी को दुख ना दिया हो, किसी को तकलीफ ना दिया हो, किसी को परेशान ना किया हो, हराम खोरी ना की हो, किसी का हक ना मारा हो। अगर ऐसी जिंदगी आप जीकर जाओगे, यकीनन इंशाअल्लाह इस नेकी का अज्र, इस नेकी का सिला आपकी आने वाली नस्लें जरूर देखेंगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, अल्लाह ताला हम सब की इसलाह फरमा दे, हम सबको अच्छी और पाकी जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा दे। जो बीमार है उनको शिफाए कुल्ली अता फरमा दे, जो परेशान है उनकी परेशानियों को दूर फरमा दे। जब तक जिंदा रख इस्लाम पर जिंदा रख, जब हमारा खात्मा हो ईमान बिल खैर पे हो। वमा अलैना इल्लल बलाग।